रही है और बारिश हो रही है इस टाइम लाहौर में। और जैसे कि आप देख सकते हैं, ये देखें ट्रैक सारा गीला हो गया बारिश से, और बड़े अब मुझे केयर करके अब यहाँ से जाना पड़ेगा। तो मैंने कहा चलें अपने व्यूअर्स के लिए इस बरसात के मौसम में, इस बारिश में एक प्यारी सी एक वीडियो बनाती हूँ और दिखाती हूँ आपको। और इसलिए मैं आपको कहती हूँ कि आप भी मॉर्निंग वॉक किया करें। एक तो आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है मॉर्निंग वॉक, और सुबह सुबह आप बहुत ही खूबसूरत मनाज़िर इंजॉय कर सकते हैं कुदरत के। अब देखिए कितना ही खूबसूरत मौसम है, बादल है, ग्रीनरी है, बारिश है। और हर वक्त हम स्पेशली लेडीज़ हर वक्त हम घर में ही रहती हैं, और हमें चाहिए कि हम मॉर्निंग वॉक करें और इन्जॉय करें। और ये देखें आप, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और बारिश बहुत ही प्यारी। और मुझे तो बारिश बहुत ही पसंद है और मेरे हस्बैंड को भी। चलें इसी के साथ मुझे इजाज़त।